हेलो गाइस, मुझे पता है अभी ऑडियो ख़राब है, तो लेट्स रोल द इंट्रो। तो कैसे हैं आप लोग? कमेंट में कोई कैरी की कॉपी मत लिखना। मैंने बस ऐसे ट्राई किया था। कैरी भैया की नई वीडियो आई थी, उसे देख के रोस्ट, टिकटॉक का रोस्ट। घर में उन्हें तो बहुत ज़्यादा गालियाँ दे सकता था मैं। Oh my God! Wow! सब लोग घर पे ही है लॉकडाउन की वजह से। तो मतलब मेरा कीबोर्ड जो है आज मतलब 2-3 दिनों से ये बटन दिख रहा है, प्रोसेस का दिखा रहा है, ऐसे मतलब इस पे गिर गया था सिर्फ। अब घर वाले हैं मतलब मेरे डेस्क को समझेंगे नहीं, जो है सामान रख दिया। आपको मतलब मैं दिखाऊंगा मेरा रूम का टूर। लॉकडाउन से पहले कैसा था जब मैंने वीडियो डाली थी, और लॉकडाउन के बाद क्या हाल है मैं दिखाऊंगा। तो मतलब ये जो है कीबोर्ड इसका ये सिर्फ की वजह से अंदर चिपक गया है, पता नहीं इसको क्या हुआ है। अब इसको हम खोलेंगे, इसको भी साफ़ करेंगे और सब चीज़ आपको भी दिखाएंगे। कभी ये मत सोचना सिर्फ गिर गया तो बटन ख़त्म, कीबोर्ड ख़त्म। कीबोर्ड मत फेंकना, पैसे बर्बाद हो जाएंगे तुम्हारे। बता रहा हूँ भाइयों, भाई की बात मानना। तो पहले चाहिए मुझे एक स्क्रू ड्राइवर से चश्मे का डिब्बा मत समझ लेना इसे। स्क्रू ड्राइवर कब तक है पहला स्क्रू ड्राइवर मेन। इसमें मेरे को चाहिए छोटा वाला, देख लो छोटा वाला है तो बस ये दिख रहा है। हम लगा सकते हैं और प्लेन शुरू, और उसके बाद मैं आपको दिखाऊंगा इसके अंदर क्या है। तो खोलता है बंद, और यहाँ से मैं इसे करो खोलना चालू। तो पहला तो हम करेंगे और हाँ, कभी भी भाई आप लोग ऐसा मत समझना कि मतलब कीबोर्ड का जब इस तरह पूरा गिर गया या पानी गिर गया तो खराब हो जाएगा, शॉर्ट सर्किट होने का डर है। मैं सब चीज़ दिखाऊंगा कीबोर्ड के अंदर क्या माल मसाला मटेरियल होता है, जब मुझे इतना पता है मैं बताऊंगा आपको और दिखाऊंगा तो आप समझ ही जाओगे क्या हाल है। तो इसमें लगभग अभी है 3, 6, 9, 12 प्लस 2 14 नट्स है। स्क्रूज नट बोल रहा हूँ मैं, स्क्रू है स्क्रू। और ये स्क्रू ड्राइवर से मतलब मैं खोलते जा रहा हूँ। अभी हम वो खोल चुके हैं, 8 स्क्रूज को खोल चुके हैं और ये है 9 स्क्रू। जल्दी खोल रहा हूँ तो वीडियो करके पॉज जब खुल जाएगा तो आपको दिखाऊँ। तो अभी पूरे नेट खुल चुके हैं, देखो ये जो नेट में दिख रहा होगा आपको, इसमें स्क्रू वगैरह जो आप रखते हो ये में दिख रहा होगा। तो ऐसे खोलना करते हैं, इसे खोलना थोड़ा सा लिटिल बिट डिफिकल्ट है, तो वो भी दिखाता है। और भाई रेगुलर वीडियो डालने की कोशिश कर रहा हूँ मैं, लेकिन लॉकडाउन की माँ का पालन करो, ये मैं ये जो है ना, ये देखो इसके बगल में से इसको फंसाना, नाखून भी फंसा लोगे तो हो जाएगा। बस मैं डालना, नाखून टूट गया तो बहुत दर्द होगा, मार्क्स बहुत ज़्यादा दर्द होगा। तो इसे हमने खोला, ये देखो खुलते जा रहा है, दिखा रहा हूँ। ये देखो इधर से खुला, आवाज़ सुनना, आवाज़ सुनाता हूँ मैं आप लोगों को। क्लिक किया हुआ है, कर दी कंपोनेंट अलग होता है, इसमें तो सारी चीज़
अंदर डाल के आवाज़ में बस इसे स्टार्ट कर रहा है। करेंगे उससे पहले आपको इस पे एक ये रबर की जो भी है ना वो होती है, जिसके वजह से अंदर पानी हो या कोई तरह का लिक्विड नहीं जाता है। तो ये हमें चाहिए एक ब्रश, करते हैं इसको पहले साफ। और साफ कीबोर्ड को भी साफ कर लेंगे। कीबोर्ड भी हो गया साफ सुथरा और हमें करना है सिर्फ बटन को करना है। अब देखो मैं बटन भी निकालना सिखाता हूँ। देखो यह है शिफ्ट का बटन, तो इसे पहले चेक कर लो। और देखो बटन निकालना कुछ मुश्किल नहीं होता है। ये देखो ये यहाँ पे ये जो गैप दिख रहा है ना, दिखाता हूँ। ये जो फोकस ये दिख रहा होगा तुमको, तो इस पे ऐसे वो फंसाओगे ना तो ये नीचे चला जाएगा। तो बस इसको थोड़ा सा पुश करोगे और ये निकल जाएगा। तो पहले मैं निकालता हूँ, फिर आपको आगे की बात बताता हूँ। इसका बटन ये है, इसका बटन ये वाला है। तो इसे ऐसे लगाया और इसे निकाल लिया। बस तोड़ मत लेना। ये देखो निकल गया। कितना सिंपल तरीके से हमें निकल चुका है ये बटन। ये देखो बस थोड़ा सा अटक रहा है, किस चीज़ में अटक रहा है जो भी हो। क्या अंदर में अटक रहा है ओ भाई, ओहो मैं समझ गया। सेट का बटन खोलना थोड़ा सा लिटिल बिट डिफिकल्ट होता है। इसमें क्लियर कुछ अलग तरीके से ठीक। इसमें थोड़ा सा थोड़ा सा ज़्यादा मेहनत लगेगा। तो अगर आपसे नहीं हो तो आप इसे प्लीज़ ना करें। और जो भी मैं कर रहा हूँ अंदर का हार दिखा कि वो कितना गंदा है। यहाँ पे मैं उसको कैसे साफ करता हूँ उसका, तो मैं ले आता हूँ ब्रश। मैं आज का ब्रश लेके और इसे मैं कर रहा हूँ जल्दी भी साफ। तो जब ये साफ होगा तो मैं आगे की बातें बताता हूँ सबको। थोड़ा सा यार डिफिकल्ट तो है। बटन टूटा ना तो हैंडफोन मेरी गांड फट जाएगी। अगर बटन टूटा हैंडफोन गांड फटेगी मेरी, सीरियस बात है, नोट कर लेना। किसी की भी फट जाएगी यार। और हाँ, अगर दूसरे का कीबोर्ड है ना तो मतलब वीडियो देख के मत ये सोचना कि उसका बना दे भाई। लॉकडाउन है, किसी की चीज़ छूना भी मत। जो तुम लोगों की आदत है ना छूने की, मत छूना। ये इधर, ये डाला इधर और बस इसे प्रेस किया। थोड़ा सा सामना करना पड़ रहा है। ये लगा इधर सा हो जाता है। थोड़ा सा है, थोड़ा सा है। मसाला है वो होता है यहाँ पे। थोड़ा सा मतलब सॉफ्टवेयर है इसमें जो ये समझता है क्या कौन सा बटन को दबा रहा है। और ये शायद इलेक्ट्रिसिटी को जो है ना मैनिपुलेट करने के लिए। जो भी आपसे मुझे कोई छेड़छाड़ नहीं करनी है और आपको भी नहीं करना है। और बस
अच्छा वहाँ पे एंजॉय करने कैमरा। अच्छा मैं मिलता हूँ लगाने के बाद, बहुत देर उसमें लगेगा, पॉज हो जाए। और ये लास्ट स्क्रू जो हम लगाते हैं जल्दी से, ये लास्ट स्क्रू था जो हम लगा रहे हैं। और ये जाली बंद करो, लग रेडी। अब आप इससे टाइप करो, जो करना है सो करो, जो हम फर्स्ट क्लास कोई पंगा नहीं होगा। जब भी आप चाहो तो इसको आप साफ कर सकते हो, हफ्ते में मत करना, महीने में कर लेना। अगले दिन बस इतना ही, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो किस चीज़ के ऊपर बनाऊँ आप लोग प्लीज़ सजेस्ट करो। आप अगर एक नए यूट्यूबर बनना चाहते हो तो हमारी सीरीज़ को फॉलो करो, प्लेलिस्ट हर शाम को मैं बना देता हूँ, तो आप लोग आराम से चिल करो। और हो सके तो हमारा डिस्कॉर्ड सर्वर रहेगा, सर्वर प्रमोशन बाद में कर लेंगे। अच्छा ठीक है, आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। सर सब जितने भी सोशल मीडिया पर मैं हूँ सबका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, चाहो तो आप फॉलो कर लो, मजा आएगा। टिकटॉक पर हमारी भैया देखो